ये टुलू आउ ये किरण विथ बैग कौन अच्छी बे से खाइबा नहीं कि जाऊँ कि ओके गुड खुएबू है। सो आम मैंने पहुँची जाइचु कौन बे जगार ना डेमुल वाटरफॉल पाखे आ जाऊँ एबे आम मैंने पूरा सीधा सीधा ये दी जन जाऊँ आगे आउ दी जन पलई भी लेनी ऑलरेडी। चलो देखिए झरना जदि गाधेबा हेले मजा आसो न गाधेले भी पलि आसवा मजा नेबा दरकार नहीं ठंडा न होबा दरकार। किछि घर द्वार नहीं पूरा जंगल मजा आसची आपको आहरी मजा आसो। चलो देखिए ये गोटे छोट पोखरटे अच्छी बोधे किंतु पानी एते भल ना बोधे से गाई गोरु मान गाधेबे आ पीबे से बाकी आम सांग मैंने आगे जाऊँच और भी ओह ठंडा पवन एटिके आसला लगुच झरनाटा पाखे आसला ठंडा पवन ये भी टिके पानी जाऊँच बट इट इज नॉट द एक्चुअल वन। चलो देखियो आगे अच्छी भल झरनाटा तो हो लगुच देखा जाऊ। झरना पाखे पहुँची गलुणी आम बे पड़िया ये देखिए खतरों का खिलाड़ी जा रहा है बाउंड्री पे वाओ व्हाट ए इंटेलिजेंट गाय। खतरों का खिलाड़ी झरना को पार करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। ओह पानी बहुत ठंडा थिला हेले भी हमें टिके टिके गाधेलु सेठी समस्ते आउ फेरी आसलु गाधेला बेले वीडियो हमें बनई पार्लुनी। चलो देखियो आगु कौन होची मजा आसीबो। एबे हम माने फेरी आसलुनी झरनारू मजा आसला तो भाई मैंने भल समस्ते बहुत थकी जाइए हम पहुँची गलु गाड़ी पाखे बट बहुत दूर थिला ऊंचा थिला नीचा थिला पत्थर रास्ता देखी पारे पत्थर रास्ता पूरा
से बहुत थकी गलु आम एत बाट आसिक आम गाड़ी ए बुला हो मैंने पलैबू बाकी बहुत मजा आसला नहीं खोले 8484 भल अच्छी अरे एमती उठाती नहीं तू गाढ़ा चला तू फाजा कोर्स करके आसु जा फोटोग्राफी बहुत कष्ट रे उठिला गाड़ी टा ऊपर को जा ऊपर को नहीं जा रास्ता बस सीमेंट रोड पड़े असला तो चढ़े देला ऊपर वेरी गुड